वेलकम टू योगा करनास। मैं रूपा। आज मैं आप लोगों को कुंजल क्रिया करके दिखाऊंगी। कुंजल क्रिया को बामन धोती भी बोला जाता है। आप लोगों को पता होगा 70% लोगों का इम्यून सिस्टम वीक होता है डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आपका वीक है तो आपका इम्यून सिस्टम भी वीक होगा। तो इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम का जो जितना भी इश्यूज है, वीक है, प्रॉब्लम है, तो ये सारा कुछ क्योर करता है कुंजल क्रिया। कुंजल क्रिया वन ऑफ द प्यूरिफिकेशन प्रैक्टिस ऑफ योर हठा योगा स्पेशली फॉर क्लींजिंग स्टोमक एंड एसोफेगस। कुंजल क्रिया के माध्यम से हम हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को क्लीन करता है एंड रेगुलर प्रैक्टिस के माध्यम से हम हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के रिलेटेड जितना भी इश्यूज है, जितना भी डिजीज़ है, परमानेंट क्योर कर सकता है। आप लोगों को नहीं पता है, हमारा जो एनिमल्स है हमारे आसपास घूमता है, जैसे कैट है, डॉग है और काऊ, टाइगर, ये सारा एनिमल्स भी ये टेक्निक यूज़ करते हैं। हम अपना जो अनडाइजेस्टेड फूड से अपने आप को राहत दिलाने के लिए। आजकल लोगों में बहुत सारा प्रॉब्लम रहता है डाइजेशन को लेकर, जैसे इंडाइजेशन, एसिडिटी, गैस, बहुत इश्यूज है। तो इसका कारण बहुत सारा हो सकता है। जैसे हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद हमारे शरीर में पेट के अंदर खाना जाता है, वो खाना कुछ देर तक पड़े रहते हैं, फिर वो खाना डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं हमारे शरीर से, वो खाना पच जाता है, फिर हमारे सीधे इंटेस्टाइन में चला जाता है वो खाना। लेकिन वो खाना पूरा हमारे पेट से इंटेस्टाइन में नहीं जाता है, उसमें से छोटा छोटा पार्टिकल पेट में रह जाता है। तो हम दोबारा जब खाना खाते हैं, वो खाना अंदर जाके वो जो खाना पड़े सड़ता है उसके साथ मिक्सड हो जाता है, जाने के बाद पॉइजन बन जाता है। पॉइजन बनने के बाद एसिडिटी फॉर्म करता है शरीर में, दैट इज़ वेरी डेंजरस फॉर योर हेल्थ। तो उसको निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे शरीर से। कुंजल क्रिया हमारा यही काम करता है। जो खाना, जो छोटा छोटा पार्टिकल्स हमारे पेट के अंदर पड़े रहते हैं, अगर हम रेगुलर बेसिस पे कुंजल क्रिया प्रैक्टिस करेंगे तो जितना भी वो पार्टिकल्स जो एकदम छोटा छोटा पड़ा रहता है वो सारा निकल देता है पेट के बाहर, मुंह से बाहर निकाल देता है। कुंजल क्रिया सुबह उठ के खाली पेट ही करना चाहिए। कुंजल क्रिया करने से पहले कुछ भी मत खाइए। इसके पहले मैंने एक वीडियो में संग पक्षलन का वीडियो दिया है, आप संग पक्षलन कर सकते हैं। उसके बाद कुंजल क्रिया करिए, उसके बाद नेति करिए, तो आपका पूरा बॉडी का प्यूरिफिकेशन होगा, बहुत अच्छा है। और कुछ भी ना करें, शुद्ध कुंजल क्रिया करना चाहते हैं तब भी पेट पूरा खाली होना चाहिए। फिर हमारा पानी पीना चाहिए, 6 गिलास पानी पी के फिर कुंजल क्रिया करना चाहिए। कुंजल क्रिया हफ्ते में एक बार करना चाहिए और 15 दिन में एक बार करिए। अगर जब भी आपका लगता है कि बॉडी हेवी लग रहा है, एसिडिटी हो रहा है, गैस बन रहा है, तब भी आप कुंजल क्रिया कर सकते हैं, आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो चलिए कुंजल क्रिया करके देखते हैं कैसे करना। कुंजल क्रिया करने से पहले सबसे पहले उकड़ू बैठ जाइए, ठीक है। दोनों पैर को ऐसे करके आप खड़े होकर भी कर सकते हैं, तो बट इस पोजीशन में बैठने में आपको ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगा। खड़े होकर थोड़ा सा बॉडी को सामने झुका कर भी आप कुंजल क्रिया कर सकते हैं। कुंजल क्रिया के लिए आपको 2 लीटर पानी चाहिए। 2 लीटर में 6 ग्लासेस पानी आ जाता है। किसी को थोड़ा सा ज़्यादा भी लग सकता है, थोड़ा कम भी, तो जो जितना पी सकते हैं। पानी उतना देर तक पीना चाहिए जब तक आपको फील ना हो मुझे उल्टी आ रहा है। पूरा स्टोमक को फील करना है। जब आपको फील होगा कि मुझे अब उल्टी हो जाएगा, तब तक आपको पानी पीते रहना है। जब फील होगा कि उल्टी अभी कर देंगे, उस टाइम आपको रुकना है, मतलब बंद करना है पानी पी। 2 लीटर पानी में आपको 2 चम्मच नमक चाहिए। सेंधा नमक मिलाना है 300। इसके लिए आप मेरा संग पक्षलन का वीडियो देख सकते हैं, या तो आप नेति भी देख सकते हैं। संग पक्षलन के वीडियो में मैंने नमक का क्वांटिटी मैंने बता दिया था। छोटा चम्मच में 1 चम्मच, मतलब 1 लीटर में 1 चम्मच नमक चाहिए। तो पानी पीना शुरू करते हैं। एक चीज़ मैंने बोलना भूल गई, पानी ढक करके पीना है, जल्दी जल्दी पीना है, आराम से नहीं। और गर्म पानी लेना चाहिए, मतलब इतना गर्म हो, बॉडी टेम्परेचर जितना हमारा होता है उतना ही, मतलब जल्दी जल्दी पी सके इतना पानी, वार्म वाटर। बीच में रोकिए मत, कंटिन्यू पानी पिए और जल्दी जल्दी पीजिए।
देखिए अभी मुझे थोड़ा उल्टी जैसे फील हो रहा है। अभी देखिए दोनों पैर को ऐसे करके थोड़ा सा गैप रखिए, खड़े हो जाइए। आपका जो लेफ्ट हैंड है वो नाभि के ऊपर रखिए, थोड़ा सा आगे झुक जाइए। दोनों उंगली, आपका जो मिडिल फिंगर एंड इंडेक्स फिंगर, दोनों उंगली को मुंह के अंदर ऐसे करके खोल के डालना है। टांग के एकदम पीछे तक ले जाइए, वहाँ पे जो छोटा टांग है उसको टच होगा, और टांग के ऊपर धीरे धीरे ऐसे करके घिसिए। तो अच्छा, जो पानी आपका पूरा पेट फुल है तो पानी अपने आप निकल आएगा। लेकिन उसके पहले अपना जो नाखून है वो ट्रिम कर लीजिए, नाखून लग सकते, खून लेकर निकल सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो आपको उतना देर तक करना है कंटिन्यू, जब तक पूरा स्टमक खाली ना हो जाए। जब आपका पूरा स्टमक पूरा जब लगेगा कि अंदर और पानी बिल्कुल नहीं है, नहीं निकलेगा, तब तक उसको कंटिन्यू करते जाना है। फिर उसके बाद बंद कर देना है। फिर आप हाथ मुंह धो लीजिए, एक हैंकी ले लीजिए, हैंकी से मुख साफ कर लीजिए। ये था आज का कुंजल क्रिया। पुअर डाइजेशन के वजह से हमारे शरीर में जो बीमारी आता है वो सारा कुछ क्योर करता है कुंजल क्रिया। रेगुलर बेसिस पे अगर कुंजल क्रिया करेंगे तो आपका नर्वस सिस्टम भी स्ट्रांग होगा। आपका कोई किसी का अगर मेंटल बीमारी हो, कोई भी मेमोरी लॉस के कोई इश्यूज हो, कोई डिजीज़ हो, तो वो भी कंट्रोल करता है। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है तो आप कुंजल क्रिया को अवॉइड करिए, या तो अगर करना चाहते हो तो बिना नमक के करिए। सबसे अच्छा है कोई अच्छा योगा टीचर के पास जाके करिए। आपका अगर लो ब्लड प्रेशर हो, अगर अल्सर हो, अगर स्टमक में अल्सर हो, हार्निया हो, या आपका कोई भी हार्ट के रिलेटेड कोई भी डिजीज़ हो, इश्यूज हो, तो ये आप कुंजल क्रिया नहीं कर सकते। कोई भी वुमन प्रेग्नेंट हो उस टाइम आप बिल्कुल भी कुंजल क्रिया मत करिए। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक शेयर करना मत भूलिए। कोई भी क्वेरीज हो, कोई भी आपको जानकारी में कुछ कमी हो तो आप कमेंट्स करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूँगा। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। थैंक यू सो मच।